और बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसुची नुआ अपडेट। लघुचाप आनिब बड़ वर्षा प्रबल वर्षा आनीपे पुणी बन्या डराउची लघुचाप नहीं पारे बात्या रूप एसबू जिला को सतर्क सूचना। आज पुणी राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा काचिब पानीपाग विभाग सतर्क सूचना। काली आहरी विकटाल हेब लघुचाप आहरी अति प्रबल वर्षिब आहरी 4 दिन लगी रहिबो अति प्रबल वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुछंती आजिरो ताजा खबर। तेबे याको नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आजिरो वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ता पूर्वरु ए वीडियो को उठे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांगो साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करहाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे दाना बांधुची आउ एक लघुचाप आनिब बड़ वर्षा पूर्व केंद्रीय पार्श्ववर्ती दक्षिण पूर्व बंगोपसागर अंचल में सृष्टि होता घूर्णिबलय आज लघुचाप रूप नहीं फल 8 ରୁ 20 सेंटीमीटर वर्षा हो पारे। दक्षिण ओडिशा उपकूल केंद्रीय बंगोपसागर अंचल में झड़ बात्या सह पवन बहिबार संभावना रहुछि। समुद्र अशांत रहिबो मत्स्यजीवी मानकु समुद्र भितर को बारण कर जाइछे। आज पूर्व केंद्रीय पार्श्ववर्ती दक्षिण पूर्व बंगोपसागर अंचल में एक घूर्णिबलय सृष्टि होइछे। यह समुद्र पतन ठारू वायुमंडल 5.8 किलोमीटर उच्चता जाए व्यापी रही प्रभाव में पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर अंचल में आगामी 24 घंटा मध्य एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही है। यह समुद्र पतन ठारू वायुमंडल 5.8 किलोमीटर उच्चता जाए व्यापी यही लघुचाप आनिब बड़ वर्षा। तेज आज 12 तारिख पर्यंत राज्य में 8 ରୁ 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा बोली आकलन कर लघुचाप प्रभाव में दक्षिण ओडिशा उपकूल पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर अंचल में झड़ सह पवन बहिबार संभावना रही। समुद्र अशांत रहा पवन बेग घंटा प्रति 60 ରୁ 70 किलोमीटर छुई पारे। तेणु मत्स्यजीवी मानकु आसंता 9 तारिख ରୁ 12 तारिख पर्यंत समुद्र भितर को जीवापाई संपूर्ण बारण कर जाइछे। तलिया अंचल में पानी और पहाड़िया अंचल में भूस्खलन होबार संभावना रही तेणु सतर्क सूचना जारी कर जाइछे। तेबे लघुचाप आनिब बड़ वर्षा लघुचाप नहीं पारे बात्या रूप सारा राज्य में वर्षा हेब और किछि स्थान में वज्रपात घड़घड़ी सह प्रबल रु अति प्रबल वर्षा काचिब। तेबे आज पुणी वर्षार विस्तृति बढ़िबो। दक्षिण ओडिशा हेब अति प्रबल वर्षा। तेबे आसंता 18 तारिख बेलू आसुची पुणी एक लघुचाप। तेबे राज्य को लघुचाप पर लघुचाप नेब बात्या रूप भय बढ़ुछे डर लगुछे। तेबे प्रबल वर्षा पुणी आनीपारे बन्या स्थिति टेकिया बन्या स्थिति थमिथिबा बेले पुणी डराउछि राज्य को बड़ वर्षा। सतर्क रुहंतु एवं सावधान रुहंतु। तो फ्रेंड्स इथिला वर्तमान बड़ अपडेट आगो को पानीपागर नुआ अपडेट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।